हेलो फ्रेंड्स, देसी इंडिया में आपका फिर से स्वागत है। तो आज के इस एपिसोड में मैं जो आपको बताऊंगा ये आपके लिए और आपके परिवार वालों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा, क्योंकि आपके परिवार में बच्चे हैं, बूढ़े हैं और आप भी हो। और चल रही हैं इस टाइम सर्दियाँ। तो सर्दियों में क्या होता है कि सर्दियों में आप कुछ भी कर लो, आपको खांसी जुकाम तो नॉर्मल है। ठीक है। अब सर्दियों में क्या है कि लोगों को अच्छा अच्छा खाना भी है, बहुत मतलब तला भुना वाला, और कपड़े भी नहीं पहनना है अच्छे से। और क्या कहते हैं, खांसी जुकाम तो इस टाइम पे नॉर्मल है। तो आज जो मैं आपके लिए वीडियो लेकर आया हूँ ये आपके खांसी जुकाम को बिल्कुल चुटकियों में ख़त्म कर देगा। ठीक है। तो ज़्यादा टाइम न लेते हुए मैं अपनी वीडियो को स्टार्ट करता हूँ, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूँ, आप मेरी वीडियो को एंड तक देखिए। तो मैं आपको बताऊँगा कि ये जो मैं आज लेकर आया हूँ आपको इसको कितनी मात्रा में लेना है, बच्चों को कितनी मात्रा में देना है, बड़े कितनी मात्रा में पिएँ। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ। आप इस सिरप को जानते होंगे। ठीक है। ये सिरप जो है विद्या बालन जी इस टाइम इसका ऐड कर रही हैं, तो आपको इसके बारे में पता तो होगा ही। ये सिरप आपके लिए बहुत बढ़िया है, बच्चों के लिए बढ़िया है, बड़ों के लिए बढ़िया है और बूढ़ों के लिए भी बढ़िया है। ठीक है। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ। आप मेरी वीडियो को एंड तक देखिए, इससे आपका बहुत फ़ायदा होगा। तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं ये है टूरेक्स कफ सिरप अलविदा खांसी, मतलब खांसी को बिल्कुल गायब कर देगा। ये टॉर कंपनी का है, बढ़िया कंपनी है। इस टाइम भी ये आपको मार्केट में 57 रुपये के आसपास मिल जाएगा। ठीक है। और ये आप देख रहे हैं ये जो लाल पट्टी है, इसका मतलब ये है कि ये इस दवाई को आप बिना डॉक्टर की सलाह के ना लें। मैं भी यही कहता हूँ कि आप इसको मेडिकल से ले लें। उसके बाद आपके नज़दीकी या कहीं घरों के आसपास डॉक्टर हो तो उनसे ज़रूर सलाह लेंगे क्या मैं ये सिरप पीऊँ। तो मैं बता दूँ इनको किस तरीके से आप पी सकते हैं। ठीक है। तो अगर आपके घरों में 10 साल से नीचे वाले बच्चे हैं, 5 साल से नीचे वालों को देना ही नहीं है। 10 साल, 5 साल से 10 साल के बीच के जो बच्चे हैं उनको आप 2.5 चम्मच सुबह शाम दे सकते हैं। 2.5 ml, सॉरी चम्मच नहीं, 2.5 ml आप इसको सुबह शाम दे सकते हैं, मतलब आधा आधा चम्मच। ठीक है। तो इन इससे क्या होगा, उनकी जो खांसी है वो बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगी 2 से 3 दिन के अंदर अंदर। और अगर आप बड़े हैं, मतलब लगभग 15 से लेके 25 के बीच में, तो आप इसको एक एक चम्मच मतलब 5-5 ml सुबह शाम ले सकते हैं। और अगर आपकी एज जो है वो 40 के बाद हो गई है तो आप इसको एक एक चम्मच 3 बार ले सकते हैं दिन में। ठीक है। इससे आपका बहुत फ़ायदा होगा, आपको इससे खांसी तो होगी नहीं। और खांसी की वजह से क्या होता है, खांसी की वजह से आपके पेट में भी दर्द होने लगता है, नसें खींचने लगती हैं, इससे भी आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। और मैं जाते जाते आपको एक बात और बता दूं, मैं आपको एक इतनी बढ़िया टिप दे रहा हूँ, आप इसको आजमा कर ज़रूर देखिए। आप क्या करिए, आपको अगर खांसी है तो आप करिए 1 कप गर्म पानी, उसमें डालिए थोड़ा सा नमक, और अगर आपके घर में काली मिर्च रखी हुई है तो उसको आप पीस लीजिए, उसमें डाल दीजिए। और जैसे आप चाय पीते हैं उस तरीके से आप दिन में 2 बार पी लीजिए, आप भी पीजिए, बच्चे को भी पिलाइए और माँ बाप को भी पिलाइए, बूढ़ों को भी मतलब। तो इनसे आपका क्या होगा, बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। अगर आपके पास सिरप है तो कोई दिक्कत नहीं, और नहीं है, अगर थोड़ी बहुत खांसी है तो आप उससे काम चला सकते हैं। ये एक घरेलू नुस्खा है जो आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। नमक, आधा चम्मच नमक, थोड़ी सी पिसी हुई काली मिर्च और 1 कप गर्म पानी मिला के जैसे चाय पी जाती है ऐसे आप पिए। इससे आपका बहुत फ़ायदा होगा खांसी में भी, और आपका जो गला है वो भी खुल जाएगा। ठीक है। तो अगर आप लोगों को मेरा वीडियो जो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिए। और अगर जो लोग मेरे सब्सक्राइब तो पहले से हैं, जो लोग देख रहे हैं वो तो ठीक है, जो लोग नए व्यूअर हैं उन लोगों को मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ मेरे वीडियो को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, इससे आपका बहुत फ़ायदा होगा। क्योंकि मैं रेगुलर ऐसी वीडियो लेकर आता रहता हूँ जिससे आपके शरीर में बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, बालों के लिए भी, चेहरे के लिए भी। ठीक है। चलिए, धन्यवाद।